चलो दोस्तों देख आखिर किस देश का टेप सबसे मजबूत है। तो सबसे पहले ये पागल लड़की कनाडा का टेप लेकर अपने बॉयफ्रेंड को खंबे से चिपका देती, लेकिन ये क्या कनाडा का टेप ज्यादा टाइम तक टिकता नहीं और यही दम तोड़ देती। और अब ये पागल लड़की फिर से पाकिस्तान का टेप लेकर जैसे ही अपने बॉयफ्रेंड को खंबे से चिपकाती है, तो ये क्या पाकिस्तान के भी टेप का धज्जियां उड़ जाता है। और अब बारी आता है इंडिया के टेप, लेकिन उसे देखने से पहले दोस्तों अगर आप भी इस वीडियो को लाइक सब्सक्राइब करते हो तो आपको रास्ते में सोने का चैन मिलेगा। तो प्लीज सभी लोग फटाफट वीडियो को लाइक सब्सक्राइब करो और कमेंट में अपना नाम लिख दो। और लास्ट में दोस्तों आप लोग देख ही सकते हो कि ये पागल लड़की जैसे ही अपने बॉयफ्रेंड को इंडिया के टेप से चिपकाती है, तो इंडिया का टेप लास्ट तक चिपका रहता है।